चल हो गया। बाद में ले लूँगा तो थोड़ा सा हाँ अब मिलाऊंगा। इसको पीछे ले जाकर मुझे दिखाओ कि मैं अपना आपकी थोड़ा सा ध्यान दो। अब रोक दो थोड़ी। अब रोक दो, जब मेरे गोले पूरे हो जाएंगे फिर दिखाओ। नीचे से ले जाओ, यहाँ से तो पीछे जाते हैं आराम आराम पीर भी। उसके बाद दिखाओ। दीदी ने क्या देखा देख रही हूँ हम इधर यहाँ दिखा दो बस। जब ये पूरे हो जाएंगे फिर तुम कर दिखाओ मुझे आपको। ये दिखाओ कि ये मैं दिखा सकता हूँ। अब दिखाओ। अब जाओ फ्रीज में रखो। चलो अंदर तक हम्म